भागलपुर जिला के गोपालपुर विधानसभा क्षेत्र के जेडीयू विधायक गोपाल मंडल अपने अनोखे कारनामों से चर्चा में बने रहते हैं। अब इनके कारनामों में से एक और वीडियो सामने आया है जिसमें विधायक जी बेधड़क सोए हैं। नहीं, वे अपने घर में नहीं बल्कि बड़े कार्यक्रम में गहरी नींद ले रहे हैं। दरअसल मौका था भागलपुर के बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर के संस्थापक दिवस समारोह का, जहां बिहार सरकार के ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार समेत कई विधायक, जनप्रतिनिधि, किसान के उद्यमी में शामिल हुए थे। कार्यक्रम के दौरान मंत्री श्रवण कुमार के बगल में बैठे जेडीयू विधायक गोपाल मंडल कुर्सी पर सर रखकर गहरी निद्रा लेते नजर आए। इसलिए और यहाँ आपके जो सुहाने साहब हैं, उनकी भी मैं प्रशंसा करता हूँ कि वो विश्वविद्यालय के सारे एक्टिविटी में लगे रहते हैं। यहाँ के विद्यार्थी, यहाँ आसपास के किसान यहाँ से बहुत लाभ